अरे दोस्तों मत मारो दोस्तों। अरे अरे तुम लोग क्या कर रहे हो, मेरे बेटे को परेशान क्यों कर रहे हो? अरे उठ जा बेटा, चल मेरे साथ घर चल, मैं तेरे लिए अच्छा से एक बंदूक बना के देता हूँ वाटर वाला। ये अमीर घर के बच्चे भी ना मेरे बेटे को बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। कल मैंने देखा था कि मेले से वो दोनों वाटर गन खरीद रहे थे। मेरे बेटे ने भी मुझे कहा था कि पापा मुझे भी एक खरीद के दो, लेकिन मेरे पास तो कोई पैसा ही नहीं था और वो गन इतना ज्यादा महंगा बिक रहा था कि मेरे जैसा गरीब तो उसे अफोर्ड ही नहीं कर सकता है। हाँ मैं मानता हूँ कि ऊपर वाले ने मुझे गरीब बनाया है, लेकिन मेरे पास एक अच्छा सा स्किल है, मैं अपने बेटे के लिए बना के दूंगा एक गन। और दोस्तों आपने भी कभी पानी वाले पिचकारी से खेला है तो फिर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये देखो दोस्तों, आप लोगों से बात करते करते मेरा तो गन बन चुका है। अरे वाह, मेरे पापा ने मुझे गन बना के दिया। ये लो दोस्तों, मैं भी खेलूंगा तुम लोगों के साथ।